आज हम जू गार्डन है। जू गार्डन अभी नारियल है 50 वाला नारियल का। अभी हम टिकट लेंगे फिर हम अंदर जाएंगे। ठीक है। अभी दो टिकट लिए, एक 50 रुपए की है और दो 100 रुपए। चलो आप पैसे दे दो। चलो यहाँ से आ जाओ। चलो यहाँ से। इधर आ जाओ। अब हम